नमस्कार आपण देखुछन खबर फटाफट मु जागृति आरंभ करबा बुलेटिन वर्षा रे स्मार्ट सिटी भुवनेश्वर हाल बेहाल लगाण वर्षा जोगु लोके नाही नथिबा असुविधा रे सम्मुखीन होइछन्ती वर्षा जोगु विभिन्न स्थान रे जमी रहिछि पानी रास्ते पानी जमीवा फल रे व्याघात होइछि जातायात खाली सेतिक नुहे विभिन्न अंचल रे पानी पसि घरे भी नाही नथिबा असुविधा रे सम्मुखीन होछन्ती राजधानी बासिंदा भुवनेश्वर विभिन्न स्थान रे घर भितरे पानी पसि जाइछि ଏହି ସମସ୍ୟାରୁ ବାଦ ପଡ଼ିନି ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ବିହାର ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ବିହାରରେ ଘର ଭିତରେ ପାଣି ଯୋଗୁଁ ରାସ୍ତାରେ ଲୋକେ ରାତି ବିତାଇଥିଲେ ରାତି ସାରା ରାସ୍ତାରେ ଲୋକେ ରହିଥିବା ସୂଚନା ମିଳିଛି ସେହିପରି ଧୀରିକୁଟି ବସ୍ତିରେ ପାଣି ପଶି ଆସବାବପତ୍ର ନଷ୍ଟ ହୋଇଯାଇଛି ବର୍ଷା ଯୋଗୁଁ ଘରେ ପାଣି ପଶିଯାଇଛି ସେହିପରି ରାସ୍ତାରେ ପାଣି ଜମି ରହିବା ଯୋଗୁଁ ଲୋକେ ନାହିଁ ନଥିବା ଅସୁବିଧାର ସମ୍ମୁଖୀନ ହୋଇଛନ୍ତି ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ସନ୍ଧ୍ୟାରୁ ରାତି 12:40 ସୁଦ୍ଧା 102 ମିଲିମିଟର ବର୍ଷା ରେକର୍ଡ କରାଯାଇଛି ସେହିପରି ବର୍ଷାକୁ ନେଇ ବିଏମ୍ସି ତତ୍ପରତା ଦେଖାଇଛି ଏନେଇ ହେଲ୍ପଲାଇନ୍ ନମ୍ବର ବି ଜାରି କରିଛି ବିଏମ୍ସି ପୁରୀରେ ମଧ୍ୟ ଜାରି ରହିଛି ବର୍ଷା ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ଯୋଗୁଁ ବେହାଲ ପୁରୀ ବାସିନ୍ଦା ପୁରୀ ବଡ଼ ଦାଣ୍ଡରେ ଏବେ 3 ଫୁଟ ଉଚ୍ଚର ପାଣି ସେହିପରି ମେଡିକାଲ ଛକରେ ଜଳ ନିଷ୍କାସନ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଠପ୍ ହୋଇଯାଇଥିବାରୁ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି କୃତ୍ରିମ ବନ୍ୟା ପରିସ୍ଥିତି କେବଳ ବଡ଼ଦାଣ୍ଡ ନୁହେଁ ସାହି ଗଳିକନ୍ଦି ତଳିଆ ଅଞ୍ଚଳ ସମୁଦ୍ରକୂଳ ଅଞ୍ଚଳରେ ପାଣି ପଶିଯାଇଛି ଘରେ ଘରେ ପାଣି ପଶୁଥିବାରୁ ଲୋକଙ୍କର ଆସବାବପତ୍ର ନଷ୍ଟ ହୋଇଯାଇଛି ରେକର୍ଡ ଅନୁସାରେ 250 ମିଲିମିଟରରୁ 300 ମିଲିମିଟର ବର୍ଷା ହୋଇଥିବାରୁ କଳାବର୍ଣ୍ଣ ହୋଇଛି ପୁରୀ ସହର ପ୍ରଶାସନ ପକ୍ଷରୁ ଜଳ ନିଷ୍କାସନ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଠପ୍ ହୋଇଯାଇଛି ଡ୍ରେନେଜ୍ ସ୍ୱରେଜ ବ୍ୟବସ୍ଥା ବି ଠପ୍ ବର୍ଷା ଜାରି ରହିଲେ ଆଗକୁ ପରିସ୍ଥିତି ବିଗିଡ଼ିପାରେ କିଛିଦିନ ତଳେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ସମୟରେ ଯେଉଁ ପରିସ୍ଥିତି ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଥିଲା ସେହିଭଳି ସ୍ଥିତି ପୁଣି ଥରେ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇପାରେ ବୋଲି ଆଶଙ୍କା କରିଛନ୍ତି ଲୋକେ ପୁରୀ ଜିଲ୍ଲା ନିମାପଡ଼ା ଭାର୍ଗବୀ ନଦୀ ବନ୍ଧ ଧସେଇ ପଶିଲା ପ୍ରାୟ 50 ଫୁଟ ନଦୀବନ୍ଧ ଧସେଇ ପଶିଥିବା ସୂଚନା ମିଳିଛି ଗତକାଲି ବର୍ଷା ପରେ ନଦୀବନ୍ଧ ଧସିବା ପରେ ଆତଙ୍କିତ ନିମାପଡ଼ା ହରିପୁର ବାଲିଆ ପଞ୍ଚାୟତ ଲୋକେ ଗତ ଲଗାଣ ବର୍ଷା ପରେ ଏହି ସ୍ଥାନରେ ହୋଇଥିଲା ଘଳିଆ ବାଲିଆ ସ୍ଲୁଇସ୍ ଗେଟ୍ ଯୋଗୁଁ ହୋଇଥିଲା ଗଳିଆ ବନ୍ଧ ସୁରକ୍ଷା ପାଇଁ ବାଲି ବସ୍ତାରେ ବନ୍ଧକୁ ଦିଆଯାଇଥିଲା ସୁରକ୍ଷା ନିମ୍ନମାନର କାମ ଯୋଗୁଁ ଏଭଳି ସମସ୍ୟା ଉପୁଜିଥିବା ଅଭିଯୋଗ ଆଣିଛନ୍ତି ସ୍ଥାନୀୟ ବାସିନ୍ଦା ବର୍ଷାରେ କଟକର ସ୍ଥିତି ବେହାଲ ଲଗାଣ ବର୍ଷା ଯୋଗୁଁ ବିଭିନ୍ନ ଅଞ୍ଚଳରେ ଜମି ରହିଛି ପାଣି ଯାହାକୁ ନେଇ ସ୍ଥାନୀୟ ଲୋକଙ୍କ ଭିତରେ ନାହିଁ ନଥିବା ଅସୁବିଧା ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ ଜମି ରହିଛି ପାଣି ଆଗକୁ ବର୍ଷା ଜାରି ରହିଲେ ସ୍ଥିତି ଆହୁରି ସଙ୍ଗୀନ ହୋଇପାରେ ଯାହାକୁ ନେଇ ଏବେ ଆଶଙ୍କାରେ କଟକ ବାସିନ୍ଦା ଲଗାଣ ବର୍ଷା ପାଇଁ କଟକର ସମସ୍ତ ସ୍କୁଲ ଛୁଟି ଘୋଷଣା କରାଯାଇଛି ଗୋଟିଏ ଦିନ ପାଇଁ ଛୁଟି ଘୋଷଣା କରିଛନ୍ତି ଜିଲ୍ଲାପାଳ କଟକରେ ଜଳ ନିଷ୍କାସନ ପାଇଁ 200 ପମ୍ପ ନିୟୋଜନ କରାଯାଇଛି ରାଜ୍ୟରେ ବନ୍ୟା ପରିସ୍ଥିତି ନାହିଁ ଲଗାଣ ବର୍ଷା ନେଇ ଡେପ୍ୟୁଟି ଏସ୍ଆର୍ସି ପ୍ରଭାତ ରଞ୍ଜନ ମହାପାତ୍ର ଏନେଇ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି ପୁରୀରେ ସର୍ବାଧିକ 305 ମିଲିମିଟର ବର୍ଷା ରେକର୍ଡ କରାଯାଇଛି ରାଜ୍ୟରେ ବନ୍ୟା ପରିସ୍ଥିତି ସୃଷ୍ଟି ନାହିଁ ବୋଲି ସ୍ୱଷ୍ଟ କରିଛନ୍ତି ଡେପ୍ୟୁଟି ଏସ୍ଆର୍ସି ମୟୂରଭଞ୍ଜ ବାଲେଶ୍ୱର ଜିଲ୍ଲାପାଳଙ୍କୁ ସତର୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆଯାଇଛି ବୈତରଣୀରେ ଜଳସ୍ତର ବୃଦ୍ଧି ଯୋଗୁଁ ଜିଲ୍ଲାପାଳଙ୍କୁ ସତର୍କ କରାଯାଇଥିବା ସୂଚନା ପୁରୀ ଡେଲାଙ୍ଗରେ 185 ମିଲିମିଟର ସତ୍ୟବାଦୀରେ 176 ମିଲିମିଟର ବ୍ରହ୍ମଗିରିରେ 171 ପିପିଲିରେ 160 ଖୋର୍ଦ୍ଧା ବାଲିଅନ୍ତାରେ 159 କଟକ ଜିଲ୍ଲା ବାଙ୍କି ଦାମପଦାରେ 145 ମିଲିମିଟର ବର୍ଷା ରେକର୍ଡ କରାଯାଇଛି ସେହିଭଳି ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ 141.4 ମିଲିମିଟର ବର୍ଷା ରେକର୍ଡ ହୋଇଛି ବର୍ଷା ଯୋଗୁଁ ବିଭିନ୍ନ ନଦୀରେ ଜଳସ୍ତର ବୃଦ୍ଧି ପାଇବାରେ ଲାଗିଛି ସୁବର୍ଣ୍ଣରେଖା ବୁଢ଼ାବଳଙ୍ଗ ବୈତରଣୀ ବ୍ରାହ୍ମଣୀ ମହାନଦୀ ଉପରମୁଣ୍ଡରେ ବର୍ଷା ପ୍ରବଳ ହୋଇଛି ଫଳରେ ବିପଦ ସଂକେତ ଟପି ଯାଇଛି ଜଳକା ମଥାନୀରେ ବିପଦ ସଂକେତ 5.50 ମିଟର ଥିବାବେଳେ ବର୍ତ୍ତମାନ 6.15 ମିଟର ଉଚ୍ଚରେ ପ୍ରବାହିତ ହେଉଛି ସେହିପରି ସୁବର୍ଣ୍ଣରେଖାରେ ବଢ଼ୁଛି ଜଳସ୍ତର ରାଜଘାଟରେ ବିପଦ ସଂକେତ 10.36 ମିଟର ଜଳସ୍ତର ସୁବର୍ଣ୍ଣରେଖା 9.35 ରହିଛି ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମ ବଙ୍ଗୋପସାଗରରେ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଥିବା ଲଘୁଚାପ ପ୍ରଭାବରେ 24 ଘଣ୍ଟା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଓଡ଼ିଶାର 11ଟି ଜିଲ୍ଲାରେ ବର୍ଷା ଲାଗି ରହିବ ଏନେଇ ସତର୍କତା ଜାରି କରାଯାଇଛି 10ଟି ଜିଲ୍ଲାରେ ବଜ୍ରପାତ ସହିତ ଝଡ଼ ବର୍ଷା ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି 10ଟି ଜିଲ୍ଲା ହେଉଛି ବୌଦ୍ଧ ସୁବର୍ଣ୍ଣପୁର ସମ୍ବଲପୁର ଢେଙ୍କାନାଳ ଅନୁଗୁଳ ଜଗତସିଂହପୁର କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ଯାଜପୁର ଭଦ୍ରକ ଆଉ କଟକ
रायगड़ा जिले लघुचाप जनित वर्षा जारी रही। उपरमुंडर वर्षा जारी रही बेले जिले प्रवाहित होता उभय वंशधरा नागावली नदी जलस्तर धीरे धीरे वृद्धि पावे लगी। वंशधरा नदी जलस्तर 80 मीटर तले प्रवाहित हो। आसंता 24 घंटा धरी जदि लगाण वर्षा जारी रुहे तबे वंशधरा और नागावली रे बन्या जल प्रवेश करिवार आशंका रही। तबे बन्या परिस्थितिर मुकाबला पाई जिला प्रशासन पक्षरु व्यापक व्यवस्था करा जायछि। वंशधरा नदी को लागि रहितबा गुडारी गुणुपुर लिम्मापदर आदि अंचलवासी सतर्क रहिबाकु सूचना दिया जायछि। सेहिपरि व्यापक परिमाण रिलीफ सामग्री सांगकु पॉलिथिन महजूद रखिछि जिला प्रशासन। ଭଦ୍ରକରେ ମଧ୍ୟ ଗତକାଲିଠାରୁ ବର୍ଷା ଜାରି ରହିଛି। ଲଘୁଚାପ ପ୍ରଭାବରେ ଜିଲ୍ଲାରେ ବହୁ ଅଞ୍ଚଳରେ ଲଗାଣ ବର୍ଷା ହୋଇଛି, ଫଳରେ ରାସ୍ତାଘାଟରେ ପାଣି ଜମି ରହିଛି। ବିଭିନ୍ନ ଅଞ୍ଚଳରେ ଯାତାୟତ ବାଧାପ୍ରାପ୍ତ ହୋଇଛି। ଲଗାଣ ବର୍ଷାରେ କାନ୍ଥ ପଡ଼ି ସ୍ୱାମୀ ସ୍ତ୍ରୀ ଗୁରୁତର ଭାବରେ ଆହତ। କେନ୍ଦୁଝର ଆନନ୍ଦପୁର ବ୍ଲକ ପଞ୍ଚୁପଲ୍ଲୀ ପଞ୍ଚାୟତର ବେଉ ସାହିରେ ଅଘଟଣ। କାନ୍ଥ ଭୁଷୁଡ଼ି ଭାସ୍କର ଦେହୁରୀଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଥିବା ବେଳେ ସ୍ତ୍ରୀ ତିଳୋତ୍ତମାଙ୍କୁ ଗୁରୁତର ଅବସ୍ଥାରେ ଜିଲ୍ଲା ଆନନ୍ଦପୁର ଡାକ୍ତରଖାନାରେ ଭର୍ତ୍ତି କରାଯାଇଛି। ଗତକାଲି ରାତିରେ ଶୋଇଥିବା ବେଳେ ଭାସ୍କର ଦେହୁରୀଙ୍କ ଉପରେ ଘରର କାନ୍ଥ ପଡ଼ିଯିବାରୁ ଚାପି ହୋଇ ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଥିଲା। ସକାଳେ ଆନନ୍ଦପୁର ବିଡିଓ ତହସିଲଦାର ଘଟଣାସ୍ଥଳ ପରିଦର୍ଶନ କରି ମୃତକଙ୍କ ପରିବାରକୁ ଉପଯୁକ୍ତ କ୍ଷତିପୂରଣ ଦେବାକୁ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଇଛନ୍ତି। ଆଜି ଦେଶବ୍ୟାପୀ ପରିବହନ ଧର୍ମଘଟ। ଗଡ଼ିବନି ବସ୍ ଟ୍ରକ୍ ଅଟୋ ଆଉ ଟ୍ୟାଙ୍କର ପରିବହନ ଶିଳ୍ପ ଉପରେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କ ବୈମାତୃକ ମନୋଭାବ ବିରୁଦ୍ଧରେ ଧର୍ମଘଟ ଡାକରା ଦେଇଛି ସର୍ବଭାରତୀୟ ରୋଡ୍ ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟର୍ସ ୱାର୍କର୍ସ ଫେଡେରେସନ୍। ଏହାକୁ ସମର୍ଥନ ଜଣାଇ ରାଜ୍ୟର ଅଲ୍ ଓଡ଼ିଶା ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟର୍ସ ୱାର୍କର୍ସ ଫେଡେରେସନ୍ ରାଜ୍ୟବ୍ୟାପୀ 24 ଘଣ୍ଟିଆ ବନ୍ଦ ଡାକରା ଦେଇଛି, ଫଳରେ ସକାଳ 6ଟାରୁ ସମସ୍ତ ବାଣିଜ୍ୟିକ ପରିବହନ ବନ୍ଦ ରହିଛି। ମାତ୍ର ଧର୍ମଘଟରେ ରାଜ୍ୟ ଘରୋଇ ବସ୍ ମାଲିକ ସଂଘ ସାମିଲ ହୋଇନାହିଁ। ଦେଶବ୍ୟାପୀ ପରିବହନ ଧର୍ମଘଟ ଚାଲିଥିବା ବେଳେ ଏହାର ପ୍ରଭାବ ରାୟଗଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାରେ ପଡ଼ିଛି। ସିଟିର ସହାୟତାରେ ରାୟଗଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାରେ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଥିବା ଟ୍ରକ୍ ୟୁନିୟନ୍, ଅଟୋ ୟୁନିୟନ୍, ବସ୍ ୟୁନିୟନ୍ ପକ୍ଷରୁ ଆଜି 12 ଘଣ୍ଟିଆ ଧର୍ମଘଟ କରାଯାଉଛି, ଯାହାଫଳରେ ଜିଲ୍ଲାରେ ଯାନବାହନ ଚଳାଚଳ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଠପ୍। ରାୟଗଡ଼ା ସହରର କପିଳାସ ଛକ ନିକଟରେ ଶତାଧିକ କର୍ମଚାରୀମାନେ ରାସ୍ତା ଅବରୋଧ କରି ପିକେଟିଂ କରିବା ସହିତ ଆନ୍ଦୋଳନ କରିଛନ୍ତି, ଫଳରେ ଦୂରଦୂରାନ୍ତରୁ ଆସୁଥିବା ଯାତ୍ରୀମାନେ ନାହିଁନଥିବା ଅସୁବିଧାର ସମ୍ମୁଖୀନ ହୋଇଛନ୍ତି। ଦେଶରେ ବାରମ୍ବାର ପେଟ୍ରୋଲ ଡିଜେଲର ଦର ବୃଦ୍ଧି ହେବା, ତା ସହିତ ମୋଟରଯାନ ଆଇନରେ ସଂଶୋଧନକୁ ବିରୋଧ କରିଛି ବିଭିନ୍ନ ସଂଗଠନ। ତେବେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଏହାର ପୁନର୍ବିଚାର ନ କଲେ ଆନ୍ଦୋଳନକୁ ଜୋରଦାର କରାଯିବ ବୋଲି ବିଭିନ୍ନ ସଂଗଠନ ପକ୍ଷରୁ ଚେତାବନୀ ଦିଆଯାଇଛି। ସମ୍ବଲପୁରରେ ଏହି ବନ୍ଦର ପ୍ରଭାବ କିନ୍ତୁ ପଡ଼ି ନାହିଁ, ବସ୍ ଚଳାଚଳ ସ୍ୱାଭାବିକ ଥିବାବେଳେ ରାଜ୍ୟ ରାଜପଥରେ ମଧ୍ୟ ଟ୍ରକ୍ ଚଳାଚଳ ସ୍ୱାଭାବିକ ରହିଛି। ତେବେ ଜିଲ୍ଲାର କେବଳ କୁଚିଣ୍ଡା ସବ୍ଡିଭିଜନରେ ବସ୍ ଚଳାଚଳ ବନ୍ଦ। ଭଦ୍ରକରେ ଆଜି ପରିବହନ ଧର୍ମଘଟକୁ ନେଇ ବ୍ୟାପକ ପ୍ରଭାବ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ଭଦ୍ରକରେ ସିଆଇଟିୟୁ ପକ୍ଷରୁ ଦିବ୍ୟ ସିଂ ନାୟକଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ 16 ନମ୍ବର ଜାତୀୟ ରାଜପଥ ବନ୍ଧ ଛକଠାରେ ଟ୍ରକ୍ ଧର୍ମଘଟ କରାଯାଇଛି। ସିଆଇଟିୟୁର ଶହ ଶହ କର୍ମକର୍ତ୍ତା ନାରାବାଜି କରିବା ସହିତ ଧର୍ମଘଟରେ ସାମିଲ ହୋଇଥିଲେ, ଯାହାଫଳରେ ଶହ ଶହ ଟ୍ରକ୍ ଜାତୀୟ ରାଜପଥ ଉପରେ ଅଟକି ରହିଛି। ରାଉରକେଲାରେ ମଧ୍ୟ ପରିବହନ ଧର୍ମଘଟର ପ୍ରଭାବ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ସହରରେ ସମସ୍ତ ଯାନବାହନ ଚଳାଚଳ ବନ୍ଦ, ଘରୋଇ ବସ୍ ସଂଘ, ଅଟୋ ସଂଘ, ଟ୍ରକ୍ ସଂଘ ସହିତ ଅନ୍ୟ ପରିବହନ ମାଧ୍ୟମ ସମର୍ଥନ କରୁଛନ୍ତି। ବନ୍ଦର ପ୍ରଭାବ ଜନଜୀବନ ଉପରେ ପଡ଼ିଛି। ପରିବହନ ଶ୍ରମିକ ସଂଘର ଭାରତ ବନ୍ଦକୁ ଗଜପତି ବସ୍ ମାଲିକ ସଂଘ ସମର୍ଥନ କରିଛି, ଫଳରେ ଜିଲ୍ଲାର ସମସ୍ତ ବସ୍ ଚଳାଚଳ ବନ୍ଦ ରହିଛି। ବିଭିନ୍ନ ସହର ଏବଂ ଗାଁଗୁଡ଼ିକରେ ଅଟୋ ରିକ୍ସା ଉପରେ ବନ୍ଦର ପ୍ରଭାବ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ଗଜପତି ଜିଲ୍ଲାର ବିଭିନ୍ନ ଆଭ୍ୟନ୍ତରୀଣ ଅଞ୍ଚଳକୁ ଚଳାଚଳ କରୁଥିବା ସମସ୍ତ ଗାଡ଼ି ମୋଟର ବନ୍ଦ, ଫଳରେ ଲୋକମାନେ ନାହିଁ ନଥିବା ଅସୁବିଧାର ସମ୍ମୁଖୀନ ହୋଇଛନ୍ତି। ବିଭିନ୍ନ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ, ରେଳ ଷ୍ଟେସନରେ ଯାତ୍ରୀମାନେ ଅପେକ୍ଷା କରୁଥିବାର ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ମରୁଡ଼ି ଜନିତ ଫସଲ ବୀମା ଟଙ୍କା ଦାବିରେ ବଲାଙ୍ଗୀର ଜିଲ୍ଲା ଟିଟିଲାଗଡ଼ ବ୍ଲକର ଚାଷୀମାନେ କରିଥିବା ଆମରଣ ଅନଶନ ଦ୍ୱିତୀୟ ଦିନରେ ପହଞ୍ଚିଛି। ସୋମବାରଠାରୁ ଟିଟିଲାଗଡ଼ର ବିଭିନ୍ନ ଅଞ୍ଚଳର ଚାଷୀ ପ୍ରତିନିଧିମାନେ ଟିଟିଲାଗଡ଼ ଉପଜିଲ୍ଲାପାଳଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟାଳୟ ଆଗରେ ଆମରଣ ଅନଶନରେ ବସିଛନ୍ତି। ଉପଜିଲ୍ଲାପାଳ ଆନ୍ଦୋଳନକାରୀଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିଥିଲେ ହେଁ କୌଣସି ସୁଫଳ ମିଳେ ନାହିଁ। ଆଜି ଜିଲ୍ଲା କୃଷି ଉପନିର୍ଦ୍ଦେଶକ, ବୀମା କମ୍ପାନୀ ତଥା ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ମଧ୍ୟସ୍ଥିଙ୍କ ଭିତରେ ଆଲୋଚନା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରହିଛି। ନିର୍ଭର ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ନ ମିଳିବା ଯାଏ ଆନ୍ଦୋଳନ ଜାରି ରହିବ ବୋଲି ଚାଷୀମାନେ ଚେତାବନୀ ଦେଇଛନ୍ତି। ରାଜ୍ୟରେ ଥିବା ସରକାରୀ ଘରୋଇ ମେଡିକାଲରେ ଖାଲି ପଡ଼ିଥିବା ସିଟ୍ ପାଇଁ ଆଜିଠୁ ଦ୍ୱିତୀୟ ପର୍ଯ୍ୟାୟ କାଉନ୍ସେଲିଂ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି। ପ୍ରଥମ ପର୍ଯ୍ୟାୟ କାଉନ୍ସେଲିଂରେ ପଞ୍ଜୀକରଣ କରିନଥିବା ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ଏବଂ ଏମ୍ଆର୍ଆଇ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ।
9 तारिखर सर्वभारतीय कोटार फेरी सीट समेत राज्य कोटार खाली सीट को मिशाई तालिका प्रकाश पाइब से ही दिन ही नुआक पंजीकरण कर छात्र छात्री नोडाल सेंटर डॉक्यूमेंट जांच करेंगे। अगस्ट 10 रे संशोधित मेधा तालिका प्रकाश पाइब 13 18 तारीख मध्य भुवनेश्वर गंडमुंडा स्थित ओजेई सेल रे नाम लेखा अनुष्ठित हो द्वितीय पर्याय नाम लेखा पर जदि सीट खाली रहिबो तबे अगस्ट 21 आ 22 रे स्पॉट काउंसलिंग अनुष्ठित हो। ब्रेक पर स्वागत तेज आसंग आम आपको नहीं जाऊ देशर सबुठ बड़ बैठक व चर्चा को न्यूज 18 इंडिया रो कार्यक्रम बैठक 2019 शंखनाद चली देशर सबुठ बड़ चर्चा रे सामिल होती नेता आ राजनीतिक विशेषज्ञ आसंतु जीवा सेठा को सीधा सा ये बात बिल्कुल साफ हो गई है कि आने वाले वक्त में राजनीति जो है वो क्या राम के नाम की होगी या विकास के नाम की होगी। तो शुरुआत करना चाहता हूं ओपनिंग रिमार्क्स आप सबके चाहूंगा ओनली 60 सेकेंड्स में और फिर इस डिबेट को मैं खोल दूंगा। सबसे पहले स्वामी साहब आपके साथ, क्या 19 का चुनाव राम के नाम पर ही लड़ा जाएगा? मेरी राय में 2019 के चुनाव राम टेम्पल बनाने की प्रक्रिया शुरू हो गई इस पर लड़ी जाएगी। मैं ये उम्मीद करता हूं या अपेक्षा करता हूं कि इस साल के अंत तक सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ जाएगा। ये आप आदेश दे रहे हैं सुप्रीम कोर्ट को? हम राय देंगे तो उसको आदेश मानोगे तो मैं क्या करूं, आपकी गुलामी की मजबूरी है मेरे ख्याल में। मनीष जी, क्या राम के नाम पर ही 2019 का चुनाव लड़ा जाएगा जैसा कि स्वामी जी साफ इशारा कर रहे हैं? देखिए बड़ी विडंबना है, 2014 में जब प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी चुनाव प्रचार कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि सबका साथ सबका विकास। पिछले 50 महीनों की कहानी ये है कि ना सबका साथ ना सबका विकास, अपना कोई विकास हुआ होगा तो उसके बारे में मैं नहीं कह सकता। सवाल ये है कि 2019 के चुनाव पे जो वायदे भारतीय जनता पार्टी ने किए थे उस कसौटी पर उनको कसा जाएगा। क्या हुआ उन 15 लाख रुपए का जो खातों में जमा करने थे, क्या हुआ वो 2 करोड़ नौकरियों का जो एक साल में मुहैया करवानी थी, क्या हुआ बाकी उन वायदों का जिनके ऊपर आपने वोट बटोरे थे? तो गुमराह करने की जरूर कोशिश की जाएगी पर जनता बहुत संजीदा है और जो इनका पिछले 50 महीने की तब तक 60 महीने हो जाएंगे वो कारगुजारी रही है उसके ऊपर चुनाव होगा जरूर। उसमें बहुत सारी बात चलेगी, संवाद होगा, पर लोगों को मालूम है कि किस चीज के ऊपर कौन सा ऐसा ठोस मुद्दा है जिसपे निर्णय लेना है। तो स्वामी जी कह रहे हैं राम के नाम पर चुनाव होगा, मनीष कह रहे हैं राम नहीं काम के नाम पर चुनाव होगा। ओवैसी जी आपकी क्या राय है, राम किन रहीम? बीजेपी के लिए बहुत आसान यह है कि राम मंदिर के मसले को उठाया जाए। बीजेपी के लिए बहुत आसान है कि 15 लाख की जगह 40 लाख का जिक्र कर दें। बीजेपी के लिए बहुत आसान है हिंदू मुस्लिम कर दो। बीजेपी के लिए बहुत आसान है कि गाय को इशू बना दो, जो सिपाही हमारे मारे जा रहे हैं उसको इशू मत बनाओ। बीजेपी पूरी कोशिश करेगी कि ये बताया जाए कि किस तरह से हमने हलाला ट्रिपल तलाक ये सब ध्यान भटाओ चीजें हैं, पर बीजेपी यही नहीं बताएगी कि हमारे जो डिफेंस का बजट है जिसके मुरली मनोहर जोशी स्वामी साहब के करीबी दोस्त हैं उन्होंने लिखा कि हमारा डिफेंस स्पेंडिंग 62 के लेवल पर चला जा चुका है। तो इन चीजों पर बीजेपी कभी नहीं बात करेगी और अफसोस यह है कि बीजेपी के साथ तो बहुत बड़े बड़े मीडिया भी आजकल हैं, अगर उनकी पॉलिसी तय नहीं करेंगे तो आपका स्क्रीन ब्लैक हो जाता है तो नहीं मालूम क्या होगा। तो आप ये कह रहे हैं कि बीजेपी मुद्दों पर बात नहीं करना चाहती है, बीजेपी को जवाब देना है। स्वामी साहब मेरे ख्याल से इन दोनों बातों से तो आप भी काफी हद तक मानेंगे क्योंकि आप खुलकर बीजेपी का विरोध भी करते रहते हैं बीजेपी की नीतियों का। लोकतंत्र पार्टी में ये हो सकता है, इनके पार्टी में नहीं हो सकता और उनके तो सवाल ही नहीं होता है। हमारी पार्टी में जब मुझे रास्ता दिखाना आवश्यक है और कई बातें मैं कहता हूं बाद में प्रधानमंत्री मान लेते हैं, जैसे जीएसटीएन का मैंने बहुत सख्त विरोध किया कि
इसको प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जो बनाना नहीं चाहिए और जेटली ने माना नहीं, आखिर में प्रधानमंत्री ने वही किया जो मैंने कहा। तो ऐसे बहुत चीजें हैं, तो इसीलिए लोकतंत्र में यह होना चाहिए, परंतु इमरजेंसी से आप अभी भी आप उस मुसीबत से बाहर निकले नहीं हैं, उसी भयभीत में हैं कि पार्टी के खिलाफ कोई बोलना नहीं चाहिए। पार्टी का खिलाफ का सवाल नहीं, ये विषय का है। मैं ये कहता हूं कि इन्होंने जो मुद्दे बाहर निकाले उसका कोई महत्व नहीं है। जो विकास की बात करते हैं, मैंने प्रधानमंत्री को भी ये कहा है कि नरसिम्हा राव ने सबसे ज्यादा विकास किया और वो चुनाव बुरी तरह हारे, उनकी पार्टी का स्ट्रेंथ आधा हो गया। वाजपेयी ने इंडिया शाइनिंग पर लड़े, वहां भी पार्टी का स्ट्रेंथ आधा हो गया। मोरारजी देसाई भी 1/10 हो गया था हमारे स्ट्रेंथ। तो कई ऐसे भावना के इश्यूज होते हैं जिसमें लोगों को एक यानी आशा है कि हम उस पर कुछ करेंगे। इस देश में जो खतरा है और जो हिंदुत्व के साथ प्रहार हो रही है, सारा दुनिया में से जो शक्तियां लगे हुए हैं इसको बदनाम करने के लिए, उस इश्यू पर निश्चित तौर पर हम पब्लिक के सामने तो आप साफ तौर पर ये कह रहे हैं, मैं चाहूंगा वैसे साहब जवाब दें कि विकास के नाम पर चुनाव जीते नहीं जाते हैं, चुनाव जीतना है तो भावनात्मक मुद्दे होने चाहिए, इसीलिए राम मंदिर को आप उठाना चाहते हैं, इसीलिए आप चाहते हैं कि दिसंबर तक राम मंदिर आ जाए ताकि 19 में आपकी लड़ाई आसान हो जाए, एम आई राइट? बिल्कुल सही है ओवैसी साहब, भावनात्मक मुद्दे पे लड़ेंगे। नहीं, स्वामी साहब ने ये भी कहा कि वो जो भी बात कहते हैं प्रधानमंत्री उनकी बात को सुन भी लेते हैं, देर से सुनते हैं, पर ये समझ में नहीं आ रहा कि 4 साल क्यों लग रहे हैं प्रधानमंत्री को इनको फाइनेंस मिनिस्टर बनाने के लिए, तो ये समझ में नहीं आ रहा है। दूसरी बात ये है कि देखिए, इसमें कोई बात छुपी भी नहीं है, बीजेपी पूरी कोशिश करेगी इमोशनल इश्यूज पर इलेक्शन लड़ा जाए, पर मुझे पूरा यकीन है कि आने वाले चुनाव में रीजनल पार्टीज बीजेपी को हराएंगे, और चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, महाराष्ट्र हो, बंगाल हो, तेलंगाना हो, आंध्रा हो, तमिलनाडु हो, ये तमाम मुकामात पर बीजेपी पीक कर चुकी है और इस यहां से बीजेपी का ग्राफ गिरने वाला है और आवाम बेचैन है। अब ये चलने वाला नहीं था कि 2014 में एक गुस्सा था कांग्रेस के खिलाफ, वो अब बाकी नहीं रहा। अब रीजनल पार्टीज को बहुत बड़ा अच्छा मौका है और बीजेपी रीजनल पार्टीज को टैकल नहीं कर सकती। स्वामी साहब और मोदी ये पूरी कोशिश करेंगे कि मुकाबला मोदी और कांग्रेस के प्रेसिडेंट के दरमियान में हो जाए, अगर वैसा होता है तो फिर वो अलग बात है, मगर मुझे यकीन है कि ऐसा नहीं होने वाला है। क्योंकि स्वामी साहब अगर ये समझ रहे हैं कि गाय के नाम पर उनको वोट मिलेगा, अखलाक को मार कर वोट मिलेगा, अकबर खान को मार कर वोट मिलेगा, और फिर अगर इनके मंत्री जाकर मारने वालों को फूल पे। जोगाण विभाग एक स्वतंत्र स्क्वाड पक्षर् भद्रक जिला रामनगर एक राइस मिल उपर चढ़ाउ करा चढ़ाउ बेले एक ट्रक सहित 235 बस्ता एमडीएम चावल जबत कर जबत चावल और ट्रक को धामनगर पुलिस को हस्तांतर कर जोगाण विभाग यार सविशेष तनखी पर जबत चावल केउठार आसला केउठाकू जाउथला ताहा जणापड़ियो बोली कहिछि जिल्लापालक निर्देश चढ़ाउ कर भद्रक जिला चांदबाली ब्लॉक घंटेश्वर बस स्टाण्रे टाटा इंडी कैश एटीएम रू चोरी उद्यम गतकाली विलंबित रात्रि एटीएम को भांगी दुर्बृत्त माने लूट करने को उद्यम कर सका स्थानीय लोके देखला परे पुलिस को खबर देते पुलिस घटनास्थल में पहुंची तदंत कर तेज एटीएम भंगा जाता बेले कौन टंका निजाए ना घंटेश्वर फांडी पुलिस यही घटनार तदंत आरंभ कर रहमान परे रहमान आतंकी लिंक रे आउ जणे ओडिया एनआईए कब्जा रे ओडिया युवक हबीबुर रहमान दिल्ली विमान बंदर हबीबुर को गिरफ्त करिछे एनआईए हबीबुर आतंकी संगठन सहित लिंक थिबा संदेह करा जाउछि साउदी अरब रु दिल्ली आसुता बेले हबीबुर रहमान गिरफ्त होइछि लश्कर आतंकवादी अब्दुल नईम पाई काम करथला हबीबुर अर्थात अब्दुल नईम रो हैंडलर थिला हबीबुर पूर्व हबीबुर विरुद्ध एनबीडब्ल्यू जारी करथला एनआईए हबीबुर को पचराउचरा करुछि एनआईए आतंकवादी ओडिशा लिंक संपर्क में अधिक तथ्य हासिल करने एनआईए हबीबुर को साथी रे धरी ओडिशा आसुवा सूचना मिली बलांगीर जिला लोईसिंघा ब्लक अपरधियापल्ली शिक्षक दाबी करी ग्रामवासी आज स्कूल ताला पकाई
बरधियापाली गां सरकारी प्राथमिक विद्यालय प्रथम पंचम श्रेणी पर्यंत 45 जन छात्र छात्री अछंती मात्र जणे शिक्षक जेउन शिक्षक असुस्थ रहउछंती अबा कोनोसी स्कूल कामरे बाहर को जाउछंती हेले छात्र छात्री शिक्षादान बाधाप्राप्त होउछि गत 6 वर्ष धरि ए समस्या लागि रहितले मध्य कोनोसी सुफल मिलि पारु नथिबा ग्रामवासी अभिजोग आनिछंती मंगलवार दिन स्कूल रे ताला पकाई प्रतिभा जणाइछंती गां लोके बलांगीर जिला पाटनागढ़ ब्लॉक जोगीमुंडा गांव में मॉडल कॉलेज प्रतिष्ठा पर राज्य सरकार घोषणा कर राज्य महिला समवाय समिति अध्यक्षा तथा बीजेडी नेत्री श्रीमयी मिश्रों उद्यम में यह मॉडल कॉलेज पाटनागढ़ जोगीमुंडा ब्लॉक में प्रतिष्ठा करा जिवो तेज स्थानीय बासिंदा श्रीमयी मिश्रों संवर्धना जनाई 12 कोटी टंका व्यय यह मॉडल कॉलेज आसंता 2 वर्ष मध्य छात्र छात्री निर्माण होती श्रीमयी जम्मू काश्मीर रे 4 जन जवान शहीद होती गुरेज सेक्टर रे सुरक्षा बल आतंकवादी मध्य गोली विनिमय रे 4 जन जवान शहीद होता बेले 2 जन आतंकवादी निहत होती गत 6 तारीख में रात 8 जन आतंकवादी सीमा निकट में चलप्रचल कर देखा मिलता एक गुड़ विनिमय 2 जन आतंकवादी मृत्यु स्पष्ट होता बेले किसी आतंकवादी जंगल में लुचि रही जमापड़ छत्तीसगढ़ सुकमा पुलिस नक्सल मध्य पुणि गुड़ विनिमय चिंतलनारा जंगल रावगुड़ा जंगल रे पुलिस और माओवादी मध्य दीर्घ 2 घंटा धरी जारी रही गुड़ विनिमय नक्सल आईडी विस्फोरण में जड़े जवान आहत होता सूचना आहत जवान कुब्रा बटालियन एने सुकमा एसपी अभिषेक मीणा स्पष्ट कर कोल्ड ड्रिंक्स और फूड सेक्टर में विश्वर अग्रणी कंपनी पेप्सी कोर सीईओ इंद्रा नुई निज पदर इस्तफा देते चलित वर्ष अक्टोबर 3 तारीख में सीईओ पदर इस्तफा देते इंद्रा तेज 12 वर्ष कार्य करने 62 वर्षिया इंद्रा कंपनी मुख्य कार्यनिर्वाही अधिकारी पदर इस्तफा देवा जाऊ कारण इस्तफा देते वर्तमान पर्यंत अस्पष्ट पूर्वतन केन्द्रमंत्री पी चिदंबरम और पुओ कार्ती चिदंबरम आश्वस्त एयरसेल मैक्सेस दुर्नीति मामला उपरे आज दिल्ली पटियाला हाउस कोर्ट रे सुनानी होई छी उभयंक गिरफ्तारी उपरे पटियाला कोर्ट अक्टोबर 8 पर्यंत रोक लगाइछंती बिहार मुजफ्फरपुर बालिका आश्रय स्थली रे नाबालिकांकु दुष्कर्म मामला उपरे आज सुप्रीम कोर्ट रे हेबो सुनानी एहा पूर्वरु सुप्रीम कोर्ट बिहार सरकार एवं केन्द्र सरकार को नोटिस जारी करी जवाब दाखल पर निर्देश देथिले सेपटे मुजफ्फरपुर मामलार तदंत प्रक्रिया एवं पटना हाइकोर्ट अधीनस्थ अच्छी सीबीआई एवं राज्य सरकार को नोटिस जारी करी एपर्यंत करा तदंत प्रक्रिया रिपोर्ट मागिछंति पटना हाइकोर्ट मुख्य विचारपति आसाम कामरू पुलिस 53,800 टंकार नकली नोट जबत करिछि एथिसहित एहि मामलार 2 जन को गिरफ करिछि नकली नोट मध्य 500 200 100 टंकिया रहिछि आसंता 9 तारीख में राज्यसभा उपाध्यक्ष पद पर निर्वाचन अनुष्ठित होबो आज राज्यसभा अध्यक्ष एम वेंकैया नायडू गृह में विधिवद्ध भाव में घोषणा कर 9 तारीख सका 11:00 भोट ग्रहण हो चलित मौसुमी अधिवेशन शेष होवार गोटे दिन पूर्व पद पर निर्वाचन होबो उपाध्यक्ष भाव में पीजे कुरियन कार्यकाल जुलाई 1 शेष होनठू आसन खाली थिला जेडीयू हरिवंश नारायण सिंह शासक एनडीए पक्ष उपाध्यक्ष प्रार्थी होवार संभावना रही एणिकी राज्यसभा उपाध्यक्ष विरोधी दल रूले भल हो कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद कांग्रेस एवं अन्य विरोधी दल ए बाबद प्रार्थी स्थिर करना किंतु उपाध्यक्ष पद विरोधी दल को होगा उचित बोली आजाद कहते वर्तमान राज्यसभा सदस्य संख्या है 245 जितना उपाध्यक्ष प्रार्थी को दरकार सर्वनिम्न 122 जन सदस्यों समर्थन तमिलनाडु पूर्वतन मुख्यमंत्री तथा डीएमके सुप्रीमो एम करुणानिधि स्वास्थ्यावस्था अति गुरुतर हो पड़ी चेन्नई काबेरी हॉस्पिटल पक्ष जारी एक बुलेटिन एक कह 94 वर्षीय करुणानिधि काबेरी हॉस्पिटल डाक्तर माने एबे वेंटिलेटर रखा सहित शरीर गुरुत्वपूर्ण अंग प्रत्यंग गुड़ी कार्यक्षम कर रखा समस्त प्रकार चेष्टा जारी रखी कहय सर खबर फटाफट को ये रखु नमस्कार।